इंसानों की बस्ती में बस यही रोना है। अरे दादा, इंसानों की बस्ती में बस यही रोना है। अपने हो जाए तो खांसी है, दूसरों को हो जाए तो कोरोना है। बड़ी मतलबी दुनिया है। अरे खाने को दो रे। भाई साहब, अब थाली कब बजेगी बताइए, मजा आता है यार बजाने में। हेलो माँ, हम कोरोना। हाँ बेटे बोल। एक गुड न्यूज़ है, एक बैड न्यूज़ है। पहले कौन सा सुनाऊं? बैड न्यूज़। हाँ तो माँ, भारत सरकार ने ना लॉकडाउन करवा दी है। ओ बेटा, तब तो भूखे मर जाओगे। चाइना आ जाओ वापस। नहीं माँ, मैं वापस नहीं आऊँगा। यहाँ के लोग हैं ना, लॉकडाउन का पालन नहीं कर रहे हैं, घूम रहे हैं। थोड़ा बहुत खर्चा बर्चा मिल जा रहा है। ठीक है बेटा, भूखे मत रहना। ओके माँ, चाऊ माऊ। कैसे हो पड़ोसियों? भाई फटी पड़ी है मेरी भी। अगर घर में बैठे बैठे आपके कमर में हो चुका है दर्द, तो घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि पुलिस प्रशासन आपके घर के बाहर फ्री ऑफ कॉस्ट सेवा दे रही है अपनी। तो जाएं, उस सेवा का लाभ उठाएं, अपने कमर का दर्द दूर करवाएं। अरे शादी के कार्ड दे के दिल पर मार देलू छुरी। शादी के कार्ड दे के दिल पर मार देलू छुरी। हम अपने के आशिक नहीं कि भात का कच्चा नस तेरे बियाह में आके खा ले पूरी। हेलो, हाँ मेरे बाबू, खाना खा लिया? अरे भाई, तू उसकी बातें क्यों सुन रहा है? भाई मेरी कोई सेटिंग ही नहीं है। हेलो, ए पंकज, कोरोना वायरस का क्या फायदा बा? क्यों फायदा? वैसे कितना आदमी मर गए। का है ना फायदा हमर दे? का फायदा? एक तो जो लवर आशिक बा उनका छूट जाई। आ कोरोना वायरस से सब घुसल बा घरे में, जेकर छोट परिवारों बढ़ जाई। के बुलाती है मगर जाने का नहीं। मजाक चल रहा है यहाँ पे। सॉरी यार भाई। नहीं, मजाक चल रहा है यहाँ पे। मैं साड़ी पहन के लाली पाउडर लगा के कैमरे के सामने मुजरा कर रहा हूँ ना। मजाक चल रहा है यहाँ पे। हेलो। हाँ, अब हंसा चाहता। बोलू, जग रही नहीं है। ए राजा जी, राउर समाचार सब ठीक बानू? हमार तो गोत हो जाता। छोड़ा, अपन बतावा। पूछो तनी, 10 साल से बाहर बनी, आज लेगो खबरों न लेनी कैसन बने ना बने। जवन घरवा कही के बुलावलू तनी बुलावा ना, ढेर दिन हो गइल बा। करे जे एक बार औरी। हमर करे। एक बार औरी। हमर करे जे। एक बार औरी। दो गलत।